आज की वीडियो को शुरू करने से पहले एक बार आप ये सब सुनो। कैसे लगी साउंड इफेक्ट? चलो थोड़े से और सुनाता हूँ। और अगर मैं आपको बोलूं कि सबके सब साउंड इफेक्ट आप फ्री में डाउनलोड करके अपनी YouTube वीडियोस में यूज कर सकते हो तो कैसा रहेगा? मजा ही आ जाएगा ना। तो आज मैं आप सबको यही बताने वाला हूँ कि आप आपके YouTube वीडियोस के लिए फ्री साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोड कर सकते हो, और ये तो केवल डेमो साउंड। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए अभी डाउनलोड करें सीखो ऐप।